आज मेरे पास आया है डी ड्रॉप की तरफ से 2 मिस्ट्री बॉक्सेस एंड इसमें क्या है चलिए जल्दी से देख लेते हैं। तो पहले इसमें है ये नोटबुक प्लस ये पेंसिल इरेजर एंड शार्पनर की एक सेट। देन दूसरा ये है एक यूनिटी होल्डर और ये है एक इरेजर, बहुत से क्यूट से एक इरेजर। एंड ये है टैबलेट और मोबाइल का जो स्टैंड है वो। और ये सबसे क्यूट जो मुझे लगा है ये वाला ही लगा है क्योंकि ये एक नोटबुक है, बट आई लव दिस। और ये है केबल जो कि फास्ट चार्जिंग भी होता है, एक सीजर एंड ये है एक मल्टी डिजिग्नेशन स्टैंड जो कि आप बाइक कार्स में यूज़ कर सकते हैं।